तो भाई हम लोग अर्धकुंवारी पहुंच गए हैं भाई। हम लोग इतनी हमारी थकावट थी भाई, हम लोग बहुत थके थे चढ़ते चढ़ते भाई, इतनी हमारी थकावट थी हमारी यहाँ आके बिल्कुल ख़त्म हो गई भाई। मैं तुम्हें एक चीज़ दिखाता हूँ, मैं पहली बार लाइफ में देखा हूँ। ये है अर्धकुंवारी का भवन और दूसरा ये देखो सनसेट देखो भाई, ये देखो।